दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जैसे आप कॉल पर किसी से बात करते हैं तो आवाज़ नहीं आती है। जब आप स्पीकर ऑन करते हैं तब जाकर आवाज़ आती है। तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम सोल्व कर सकते हैं आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अपनी प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो अपने फ़ोन में देखिए इस तरीके से सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद इस तरीके से आ जाएंगे। सबसे पहले तो आपको देखिए यहाँ पर नीचे आना है। इस तरीके से आपको यहाँ पर साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यह आपको इस तरीके से देख लेना है, ठीक है। एंड यहाँ पर आपका यह रिंग मोड में होना चाहिए। ये सेटिंग्स आप सभी देख लेंगे, ठीक है। इस तरीके से यह सेटिंग्स ऐसे होनी चाहिए। यहाँ पर यह सेटिंग ऑफ होनी चाहिए। एंड फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी यह देखेंगे, ठीक है। सेटिंग इस तरीके से आपकी होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद आपको ऐप्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऐप मैनेजर पे क्लिक करना है, ठीक है। आप यहाँ पर जो है इस तरीके से कॉल सर्च करेंगे। जैसे कि अगर आप ट्रू कॉलर यूज़ करते होंगे या फिर गूगल डायलर यूज़ करते होंगे तो फ़ोन सर्च करेंगे तो आपको देखने मिल जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे क्लिक करेंगे। आपको सिंपली यहाँ पर जो है क्लिक करके ओके कर देना है। स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर कैश कर देंगे। नीचे आप आएंगे तो आपको देखिए यहाँ पर जो है इस तरीके से देखने मिलेगा। परमिशंस क्लिक करेंगे तो फ्रेंड देखिए आपको इसमें जो है एक ऑप्शन देखने मिलेगा। इस तरीके से आप क्लिक करके इसको जो है अलाउ कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको सिंपली यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद नीचे आपको ऐप डिटेल्स पे क्लिक करना है। और अगर फ्रेंड्स इसका अपडेट आ रहा होगा, जैसे कि आप देखेंगे अपडेट आ रहा है, तो सिंपली अपडेट कर लेंगे। अगर ट्रू कॉलर यूज़ करते होंगे तो ट्रू कॉलर को अपडेट कर लेंगे। यह सब करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे, यानी कि स्विच ऑफ करके एक बार स्विच ऑन करेंगे। देन आप रीट्राई करेंगे। दोस्तों अगर यह सब करने के बाद भी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुई है तो देखिए आप क्या करेंगे। आपको देखिए अपने फ़ोन में अगर आपने ब्लूटूथ ऑन कर रखा है तो इसको बंद कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से अगर आपने ब्लूटूथ ऑन कर रखा होगा, ऐसे ऑन होगा, तो फ्रेंड देखिए आपको ब्लूटूथ को जो है बंद कर देना है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जैसे कि अगर आपकी प्रॉब्लम भी सोल्व नहीं होती है तो जो आपके फ़ोन में ऑफिशियल जो डायलर आता है, ठीक है, जैसे कि इस तरीके से यहाँ पर ये अगर आपने ट्रू कॉलर या कोई दूसरा जो है प्ले स्टोर से डायलर इंस्टॉल कर रखा है तो उसको आप अनइंस्टॉल कर देंगे। और जो आपके फ़ोन का जो डिफ़ॉल्ट डायलर होता है, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से यहाँ बैक आएंगे, डिफ़ॉल्ट ऐप्स पे क्लिक करेंगे। जो डायलर होता है, ठीक है, इस पर क्लिक करके जो आपके फ़ोन का जो डिफ़ॉल्ट डायलर है, ठीक है, उसको आप करेंगे, ठीक है। इस तरीके से मैं क्लिक कर लेता हूँ यहाँ पर। देन फ्रेंड्स आप फिर इसे रिट्राई करेंगे, ठीक है दोस्तों। थैंक यू, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।